السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم افترقت اليهود على 71 فرقة كلها في النار إلا واحدة وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قيل يا رسول الله من هي؟ قال صلى الله عليه وسلم هي ما أنا عليه اليوم وأصحابي. وقال في رواية هي الجماعة. رواه الإمام الترمذي وغيره بسند صحيح. برادران الإسلام دين وبلي بھائیو مسجد الحدیث عمر فاروق کے قابل احترام ذمہ داران اراکین قابل احترام بزرگوں نوجوان ساتھیوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں کچھ ہفتوں پہلے ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کی توفیق سے ذمہ داران کی کوششوں سے اور ان کی فکر مندی سے سلف کیا ہے سلفیت کیا ہے اور سلفی کون لوگ کہلاتے ہیں اس طرح کی چند باتوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا تھا اور اس سلسلے میں اللہ کی کلام کی کچھ آیتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ حدیثیں آپ کے سامنے پڑھی گئی تھیں اور یہ باتیں اس کے واضح کی گئی تھیں کہ سلف کیا ہے سلفیت کیا ہے سلفی کون کہلاتے ہیں یہ کس بات کی دعوت دیتے ہیں ان کا کیا طریقہ ہے ان کا کیا عقیدہ ہے سرسری طور پر یہ باتیں آپ کے سامنے آئی تھی انشاءاللہ تبارک و تعالی آج کے اس درس میں بھی تھوڑی دیر ہی انشاءاللہ بہت لمبا نہیں چلے گا آپ اطمینان رکھیں انشاءاللہ تبارک و تعالی مناسب وقت میں یہ گفتگو مکمل کر لی جائے گی اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ یہ سلسلہ مزید آگے بھی چلے گا تاکہ ہم بہت قریب سے سلف کو سمجھ سکیں سلفیت کو سمجھ سکیں اور سلف کے اصول کیا ہیں ان کے عقائد کیا ہیں وہ کن باتوں کی دعوت دیتے ہیں ان کا طور طریقہ کیا ہے ان کا عقیدہ کیا ہے وغیرہ مختلف باتیں بہت ساری تفصیل کے ساتھ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آئیں گی اور یہ باتیں اللہ کے کلام کی آیات کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں آپ کی سنت پاک کی روشنی میں اسی طرح سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین حضرات تابعین تبع تابعین اور امت کے علماء ائمہ فقہا محدثین مجتہدین ان کی تصریحات ان کے اقوال ان کے فرمودات کی روشنی میں یہ باتیں عرض کی جائیں گی اور اللہ سے دعا کرتے ہیں ہم سب کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو آپ کو سبوں کو امت کے ایک ایک فرد کو سارے بھائیوں کو ساری بہنوں کو یہ باتیں کتاب و سنت کی سلف امت کی تصریحات کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تبارک و تعالی ہم سبوں کو اس کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی عمل کرنے کی توفیق بخشے آمین یا رب العالمین. قرآن کریم کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے اور ایک حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے اور بہت ساری باتیں آیتیں حدیثیں وغیرہ درمیان میں آپ کے سامنے آئیں گی. ہمیں انشاءاللہ تبارک و تعالی ان آیتوں سے حدیثوں سے یہ بات اور زیادہ واضح طور پر سمجھ میں آ جائے گی کہ آخر سلف کیا چیز ہے جو لوگ اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں وہ کس معنی میں سلفی کہتے ہیں اور کیا انہیں سلفی کہنے کا حق پہنچتا ہے یا نہیں پہنچتا ہے کیوں سلفی کہنا چاہیے کیوں سلفیوں کا عقیدہ کیا ہوتا ہے جب وہ کہتے ہیں کہ ہم سلفی ہیں مثال کے طور پر تو آخر کیا مطلب ہوتا ہے سلفی کا
अल्लाह के कलाम की जो आयत करीमा आपके सामने पढ़ी गई है उसमें अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ, यकीनन ये मेरा सीधा रास्ता है, فَاتَّبِعُوهُ, इसलिए तुम सब के सब इस रास्ते की पैरवी करो, इसी रास्ते के पीछे पीछे चलो, وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ, और बहुत सारे इसके अलावा रास्ते हैं, उन रास्तों की पैरवी मत करो। तो दो चीजें हैं इस आयत में, दोनों बातों को हमें समझना जरूरी है। एक तो अल्लाह तबारक व तआला की आयत हमें ये कह रही है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला का हमें ये पैगाम मिल रहा है कि ये मेरा सीधा रास्ता है, फत्तबिउहु, इसलिए इसी सीधे रास्ते के पीछे चलो, वला तत्तबिउ सुबुल, और बहुत सारे रास्ते हैं, उन रास्तों के पीछे न चलो। तो आयत दोनों रहनुमाई कर रही है, वो रास्ता एक रास्ता है, उसकी सिफत यह है कि वो सीधा रास्ता है, और हुक्म यह है कि तुम सब के सब उसी रास्ते पर चलो। तो हमें ये बात ढूंढ करके, ये चीज ढूंढ करके, तलाश करके अच्छी तरह से जानना जरूरी है कि आखिर वो रास्ता कौन सा है जिस पर चलने का अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है, जिसकी पैरवी करने का अल्लाह तबारक व तआला का कलाम हमें हुक्म दे रहा है। साथ ही साथ हमें ये भी जानना जरूरी है कि इस रास्ते के अलावा वो कौन से रास्ते हैं, ताकि हम उन रास्तों से अपने आप को बचाएं। क्योंकि दूसरी बात ये भी कही जा रही है कि वला तत्तबिउ सुबुल, रास्तों की पैरवी मत करो, ये मेरा सीधा रास्ता है, यानी एक सिराफ, उसकी पैरवी करो। और सुबुल सबील की जमा है, रास्ते, बहुत सारे रास्ते, उसके बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है वला तत्तबिउ, उसकी पैरवी मत करो। यहां ये बात अल्लाह की कलाम की आयत हमसे कह रही है कि हमें दोनों जानने की जरूरत है, दोनों बताने की जरूरत है, दोनों को अमल में लाने की जरूरत है। रास्ता सीधा वाला कौन सा है उसे जाने, ताकि उसके चले उसके ऊपर, और साथ साथ ये भी जाने कि कौन से रास्ते हैं जिन पर नहीं चलना है, जिसकी पैरवी नहीं करनी है। तो ये बहुत लाजिम बात है, मलजूम बात है कि सीधा रास्ता बताने से गलत रास्ते मालूम हो जाए कोई जरूरी नहीं है। इसलिए जरूरी है कि गलत रास्तों का भी पता चले, सही रास्ता पता चले ताकि चले, और गलत रास्ते जाने ताकि उस पर ना चले। अगर नहीं जानेंगे तो अनजाने में उसी को सही रास्ता समझ सकते हैं, इसलिए जरूरी है कि हम उस रास्ते को भी जानें। इसीलिए देखो इस्लाम में खैर भी बतलाया गया है और शर भी बतलाया गया है, खैर इसलिए ताकि चलें और शर इसलिए ताकि बचें, दोनों बातें इस्लाम के अंदर, वरना खैर खैर, भलाई भलाई, नेकी सब बता दी गई होती, दूसरी बातों की जो बुराई की चीजें हैं जिससे बचना है, इज्तनाब करना, वो बताने की क्या जरूरत थी। लेकिन इसीलिए बतलाया गया, और इसी बात को हजरत मुआज़ इब्न जबल मेरे भाई रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी के सहाबा, अल्लाह के नबी के सहाबा आपसे भलाई के बारे में पूछते थे, अल्लाह के नबी नेकी बताई जिसको करूं जन्नत में चले जाऊं, नेकी बताई जिससे मुझे सवाब मिले, नेकी बताइए जिसे मेरी गुनाह माफ हो जाए, नेकी बताइए जिसके जरिए यानी खैर भलाई पूछते थे। लेकिन मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर के बारे में पूछता था, शर यानी बुराई के बारे में क्यों पूछता था। उसी रिवायत में है मुस्लिम में, कहते हैं मखाफता अन युद्रिकनी, इस डर से कि कहीं वो बुराई मुझे पकड़ ना ले। दूसरी रिवायत में है मखाफता अन अकाफी, इस डर से कि कहीं मैं उस बुराई में पड़ ना जाऊं, ताकि इसलिए बुराई भी जानना जरूरी है। तो बुराई जानना है ताकि बचे, और भलाई जानना है ताकि हम उस पर अमल करें। अच्छा, उसके बाद तीसरी बात आयत करीमा क्या बतलाती है, वला तत्तबिउ सुबुल, बहुत सारे रास्तों की पैरवी मत करो, फतफर्रका बिकुम अन सबीलिक, वरना ये रास्ते जो दूसरे वाले रास्ते हैं जिस पर चलने से मना किया जा रहा है, अगर तुम इस पर चलोगे तो ये रास्ते, दूसरे वाले रास्ते तुमको अल्लाह के रास्ते से बिखेर देंगे, तुम्हें क्या करेंगे, असल वाले रास्ते से हटा देंगे, न जाने किस किस रास्ते पर चल पड़ोगे। तो फतफर्रका बिकुम अन सबीलिक, ये रास्ते तुम्हें अल्लाह के रास्ते से भटका देंगे, इसलिए उन बुरे रास्तों से अपने आप को बचो। तो फतफर्रका बिकुम अन सबीलिक, उसके बाद अल्लाह ताला फरमाता है ज़ालिकुम वसाकुम बिही, ये वो चीज है
जिसकी अल्लाह तबारक को ताला तुम्हें वसीयत कर रहा है, वसीयत यानी ताकीदी हुक्म दे रहा है, प्रेशर के साथ एहतिमाम करने का हुक्म दे रहा है, वसीयत कहते हैं ताकीदी हुक्म। जानते हैं तो वसीयत आदमी वफात पाने के वक्त वसीयत करता है, तो जो वसीयत करता है बहुत ताकीदी होती है। और देखो इसीलिए वफात के बाद बाकायदा बच्चे उसको याद रखते हैं, वारिसिन उसको याद रखते हैं, अब्बा ने ऐसा कहा था, बाबा ने ऐसा कहा था, याद रखते हैं कि उसने की ताकीदी चीज होती है, बहुत अहम बातें होती हैं, स्पेशली उसको बयान किया जाता है, बताया जाता है। तो अल्लाह वसीयत कर रहा है, ज़ालिकुम वस्साकुम बिही, इसकी अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें वसीयत कर रहा है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, तक्वा शियार बन जाओ। तो अगर इस वसीयत पर अमल कर लेंगे तो तक्वे की जिंदगी गुजारेंगे। यह आयत करीमा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस आयत करीमा से बात वाज़ेह होगी ना, एक रास्ता बताया गया जिसको पकड़ करके चलना है, और बहुत सारे रास्ते ऐसे हैं जिससे बचना है। इससे एक बात और साबित हो गई ना, इससे बात साबित हो गई, अल्लाह ताला का कलाम हमसे कह रहा है कि दोनों बातें वाज़ेह करना जरूरी होता है, जो रास्ता चलने वाला है वो भी बताना पड़ता है, और जिस रास्तों से बचना है उनको भी बताना पड़ता है, ताकि उसे लोग बचे, इज्तनाब करें, परहेज करें। इसलिए ये बात सही नहीं है कि अच्छाई बता दिए हैं तो बुराई बोलने की जरूरत ही क्या है। अगर ऐसी बात होती तो कुरान करीम क्यों बयान करता, अल्लाह ताला क्यों फरमाता कि और जो रास्ते हैं रास्तों से अपने आप को बचाओ। तो इसका मतलब ये है कि हक बताने के लिए जितने रास्ते बातिल वाले हैं ना, वो भी जानना जरूरी है, ताकि उससे बचे अपने आप को, बचाए अपने आप को। इसीलिए अल्लाह ताला ने दोनों बात, फत्तबिउन वला तत्तबिउ, इसकी पैरवी करो और इन रास्तों की पैरवी मत करो। अच्छा, इसको और एक दूसरी हदीस से भी जरिए समझ लेते हैं, वो हदीस बड़ी मशहूर है, लेकिन इसी बात को समझने के लिए कि दोनों चीज जरूरी है, हक का रास्ता जानना, उस पर चलना, और गलत रास्तों के रहनु की निशानदेही करना, ताकि उससे बचना। हमारे सामने वो हदीस बार बार आती है ना, हजरत इरबाज इब्ने सारिया रजी अल्लाह तआला अन्हु की मशहूर हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाई है ना सहाबे किराम को, और सारी बातें बतलाई नमाज के बाद, तो सहाबे किराम कहते हैं कि आपने हमें समझाया, नसीहत किया, तो आपकी बातों से ऐसा लगा, यानी इतनी इमोशनल बातें हो गई वो, कि हमारे दिल कांप उठे, हमारी आंखों से आंसू जारी हो गए, हमें ऐसा महसूस हुआ कि जैसे कोई जाने वाला, रुखसत होने वाला वसीयत कर रहा है, वफात पा जाएगा, हमें छोड़ के चला जाने वाला है, इसलिए वसीयत इतनी इंपॉर्टेंट वसीयत कर रहा है। तो सहाबा कहते हैं कि हमारे दिल दहल गए, हमारी आंखों से आंसू जारी हो गए, हमने अल्लाह के नबी से कहा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी अवसीना, हमें कुछ और वसीयत कीजिए, अहम बातें हमको बतलाइए, कान हाजी मौइज़तु मुद्दिइन, ऐसा लग रहा है गोया कि कोई ये रुखसत होने वाला, अलविदा कहने वाला हमें नसीहत करने जा नसीहत कर रहा है, इसलिए आप हमें और बातें समझाइए। तो अल्लाह के नबी उस वक्त क्या फरमाया था, उस वक्त आपने जो बातें बयान फरमाई थी, आपने फरमाया था अलैकुम बिस्समी व ताअ, ए मेरी उम्मत के लोगों, मेरे साथियों, तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम सुनो और इताअत करो, सुनो और इताअत करो, सुनो अल्लाह का हुक्म और मानो, सुनो नबी का हुक्म और मानो, सुनो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के है ना अमीर का हुक्म, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के आसिफ का हुक्म, और उसको मानो। कब तक मानना है, जब तक वो अल्लाह उसके रसूल के हुक्म के मुताबिक हुक्म देता हो, जब उसके खिलाफ वर्जी करे तो हमें उसकी इताअत नहीं करनी है, लेकिन इताअत ही नहीं करनी है, बगावत के लिए कदम नहीं उठाना है। अच्छा, आगे क्या फरमाया अल्लाह के नबी ने, आपने फरमाया फइन्नहु मन यईश मिनकुम बादी फसयरा इख्तिलाफन कसीरा, क्योंकि जो लोग तुम में से मेरे बाद जिंदा रहेंगे बहुत ज्यादा इख्तिलाफ देखेंगे। आपने बता दिया था बाद में इख्तलाफ बहुत होगा, बड़े इख्तलाफ, बड़े फिरके, बड़े झगड़े, ऐसे हालात दुनिया के अंदर ऐसे हो जाएंगे कि लोग बट जाएंगे, लोग टुकड़ों में चले जाएंगे, लोग इख्तलाफात में पड़ जाएंगे, ऐसी सूरत में तुम्हारी जिम्मेदारी क्या बनती है, उसी को हमें समझना है। हम आयत करीमा को याद रखो, अल्लाह ने क्या फरमाया, फत्तबिउ वला तत्तबिउ, इसकी पैरवी करो, इन रास्तों की पैरवी मत करो। सेम वही बात आप देखें, अल्लाह के नबी सल्लम ने फरमाया मेरे बाद जो जिंदा रहेंगे वो जरा इख्तलाफ देखेंगे, उस वक्त तुम्हें क्या काम करना है, फालैकुम बिसुन्नति व सुन्नतिल खुलफाइर राशिदीन अल महदीन मिन बादी, उस वक्त तुम लाजिम पकड़ना, ये जुमला याद रखो, फालैकुम, तो तुम लाजिम पकड़ो मेरी सुन्नत को,
मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को जो हिदायत के रास्ते पर चल रहे हैं, मेरे बाद आएंगे तो उनको मेरी सुन्नत मेरे खुलफाए राशिदीन यानी सहाबे किराम में खुलफाए राशिदीन सबसे पहले नंबर पर हैं, उसके बाद बकिया सहाबे किराम, उनके रास्ते पर उनकी सुन्नत पर चलते रहना, उनके तरीके पर चलते रहना। अच्छा, नबी की सुन्नत खुलफाए राशिदीन की सुन्नत अलग अलग है कि एक ही है? एक ही है, कोई फर्क दोनों में नहीं है। अगर दोनों अलग अलग होती तो आगे वो बात बदल जाती। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, मेरी सुन्नत को लाजिम पकड़ो और मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को। सुन्नत सुन्नत दो बार जरूर फरमाया अल्लाह के नबी ने, लेकिन दोनों सुन्नतें एक ही है। आगे अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, आपने फरमाया तमस्सकु बिहा, उसे मजबूती से पकड़ लो, वाज़ु अलैहा बिन नवाजिस, और अपने दाढ़ के दांतों से अच्छी तरह से कस लो, जकड़ लो उसे। अगर दोनों सुन्नत अलग होती तो अल्लाह के नबी कहते बिही मां, दोनों सुन्नतों को मजबूती से पकड़ लो, मेरी वाली सुन्नतों को मजबूती से पकड़ लो और मेरे खुलफाए राशिदीन वाली सुन्नत को भी मजबूती से पकड़ लो, उन दोनों को मजबूती से पकड़ लो, ऐसा अल्लाह के नबी कहते। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया, आपने क्या फरमाया, उसे मेरी सुन्नत मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को लाजिम पकड़ो, तमस्सक भी था, उसे मजबूती से थाम लो, उसे, उन दोनों को नहीं। अगर दो सुन्नत होती तो अल्लाह के नबी क्या कहते, उन दोनों को मजबूती से पकड़ लो। आपने सिंगल वाहिद इस्तेमाल किया, एक जमीन इस्तेमाल किया, ये बिल्कुल वाजे है कि नबी की सुन्नत खुलफाए राशिदीन की सुन्नत क्या है, एक ही। ऐसी आगे क्या फरमाया, दाढ़ के दांतों से तमस्तक भी वाजो आलिहा, आलिहा उसे दांत से पकड़ लो, उन दोनों को नहीं फरमाया, ये दलील है कि सुन्नत दोनों एक है। आगे तो एक जुमला समझ में आ गया ना, अलैकुम मजबूती से थाम लो, किसको थामना है, नबी की सुन्नत को तलाश करो, सहाबा की सुन्नत को तलाश करो। ये बात हो गई, आगे बढ़िए, आगे आगे अल्लाह ने दूसरी लकीर की दूसरी बात बयान फरमाई, वाइयाकुम वमुहदसातिल उमूर, और क्या करोगे इख्तलाफ बहुत ज्यादा हो जाएगा तो क्या करोगे, वाइयाकुम वमुहदसातिल उमूर, और दीन के अंदर ईजाद की हुई नई नई बातों से बचते रहना। तो यहां दोनों बातें हैं, वहां क्या था, इत्तबियो वला तत्तबियो, इस पर चलो, इसको इसकी पैरवी करो, इसकी पैरवी मत करो, और यहां क्या फरमाया, अलैकुम इसको लाजिम पकड़ो, व इयाकुम और इसको छोड़ दो, अलैकुम व इयाकुम इसे लाजिम पकड़ो और उसे बच करके रहो, इसे लाजिम पकड़ो सुन्नत को, अल्लाह के नबी की सुन्नत खुलफाए राशिदीन की सुन्नत को लाजिम पकड़ो, और क्या फरमाया, व इयाकुम मुहदसातिल उमूर, और दीन में जो नई बातें ईजाद की जाती है उससे अपने आप को बचाए रखो। तो दोनों बातें सेम सेम समझ में आ गई कि नहीं, उस रास्ते की पैरवी करो, बकिया रास्तों की पैरवी मत करो, और यहां क्या फरमाया, मेरी सुन्नत मेरे खलीफा की सुन्नत को लाजिम पकड़ो और दीन में नई नई बातों से अपने आप को बचाए रखो। तो ये जुमले हदीस के कुरान की याद रखना, ये उसूल है, उसूल जाब्ता, इसकी पैरवी करो, इन रास्तों की पैरवी ना करो, सुन्नत पर चलते रहो और नई नई बातों से बचते रहो। ये अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस में बात आई हुई है। तो ये सिर्फ इसलिए जिक्र कर दी गई यहां, बकिया फिर बाद में इसकी तफसीली शरह आएगी इंशाल्लाह, इस हदीस में कितने फवाइद अल्लाह के नबी ने हमें बतला दिए हैं जो मरते दम तक हमें काम में आने वाले हैं, कयामत की सुबह तक यही यही पैमाना, यही तराजू है जिस पर हमें किसी भी नई बात को तोलना है। दीन है क्या और दीन क्या नहीं है उसका पैमाना यही हदीस है, मेरी सुन्नत मेरे खुलफाए राशिदीन की सुन्नत, अल्लाह के नबी का तरीका, अल्लाह के नबी के सहाबा का तरीका है कि नहीं। और बुराई क्या है, नई चीज दीन के नाम पर कोई भी नई चीज निकाली जाए ना, जो ना नबी के जमाने में, ना सहाबे किराम के जमाने में, ना उसकी कोई असल कोई जड़ अल्लाह के नबी की जिंदगी में, ना उसकी कोई असल और जड़ सहाबे किराम की जिंदगी में, कुछ अता पता नहीं। जो नई चीज दीन के नाम पर लाई जाएगी उसे हमें क्या करना है, इयाकुम उससे बच करके रहना। अच्छा, अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हमने शुरू में आपके सामने पढ़ी थी और वह हदीस बड़ी मशहूर है, बार बार पढ़ी जाती है वो हदीस। उसमें क्या है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिरकों का जिक्र फरमाया था, फिरकों का जिक्र फरमाया था, और वो भी कैसे बात फरमाई थी, आपने फरमाया था कि हमसे पहले यहूदी दुनिया में आए, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मती, ऐसे ही हमसे पहले यानी इस उम्मत से पहले अखीर में हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मत आई, तौरात हजरत मूसा पर उतारी गई, इंजील अल्लाह के नबी हजरत ईसा पर उतारी गई, है कि नहीं। इन उम्मतों के बारे में अल्लाह के नबी ने तज़किरा फरमाया और आपने फरमाया साथियों, यहूदी 71 फिरकों में बटे थे, सबके सब जहन्नम में दाखिल हुए सिवाय एक के, ईसाई 72 फिरकों में बटे, सबके सब जहन्नम में दाखिल हुए सिवाय
एक के मेरी उम्मत 73 फिरकों में तकसीम हो जाएगी, सबके सब जहन्नम में जाएंगे सिवाय एक के। अल्लाह के नबी के सहाबा ने आपसे पूछा अल्लाह के नबी तो कौन सा फिरका होगा, कौन सा गिरोह होगा जो जन्नत में जाएगा, 73 में से 72 तो जहन्नम में चले जाएंगे, एक ही आप फरमा रहे हैं कि वो जन्नत में जाएगा, तो आपने उसकी निशानदेही क्या फरमाई थी, वही हमें याद रखना है और उसी को ढूंढना है, उसी की तलाश करना है। अकीदा हो तो वही ढूंढना है, इबादत हो तो वही ढूंढना है, हलाल और हराम हो तो वही ढूंढना है, कारोबार में क्या करना क्या नहीं करना वही ढूंढना है, शादी ब्याह निकाह तलाक में क्या करना क्या नहीं करना वही तलाश करना, यही आइडियल है। अल्लाह के नबी ने फरमाया वो जो एक जन्नत में जाने वाला है वो कौन है, मा अना अलैहि अल्यौम व असहाबी, जो उस तरीके पर है चलेगा, जो उस तरीके पर चलेगा जिस तरीके पर आज मैं और मेरे सहाबे किराम चल रहे हैं। तो नया कुछ नहीं ला सकते हम, पुराना है कि नहीं पुराना है, अल्लाह के बिल्कुल टाइम बताया 100 साल के लिए बात बोल रहा हूं, 200 साल के लिए, 1000, 2000, 5000 साल के लिए नहीं, ये तो फाइनल बात हो रही है ना, जन्नत जहन्नम का मामला तो नतीजे वाला है, रिजल्ट वाली बात है, ये अंजाम वाली बात है, जन्नत में जाएंगे या जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह के नबी ने वहां ये बात जब कही थी कि 73 में से 72 जहन्नम में जाएंगे, एक जन्नत में, तो साहबा ने पूछा था अल्लाह के नबी जन्नत में जाने वाला कौन है, तो अंजाम की बात थी, जन्नत में कौन जाएगा, तो जन्नत कब मिलेगी, जहर की पूरी दुनियावी जिंदगी खत्म हो जाएगी, मौत आ जाएगी, क्यामत आ जाएगी, फिर बास बादल मौत होगा, फिर हिसाब किताब, फिर जन्नत जहन्नम है कि नहीं। उस मौके पर अल्लाह के नबी ने फरमाया वो लोग जाएंगे जो उस तरीके पर चलेंगे जिस तरीके पर आज मैं और मेरे सहाबे किराम चल रहे हैं। आप सोचे कि ये बात कितनी इंपॉर्टेंट है, वही तरीका जिस तरीके पर नबी थे, वही तरीका जिस तरीके पर सहाबे किराम थे, यही वो तरीका है जिस तरीके को सलफ का तरीका कहा जाता है। नबी दुनिया में आए, अल्लाह का कलाम हम पहुंचा गए, अल्लाह के नबी अपनी बातें हदीसें अल्लाह की तरफ से जो उतारी गई हम तक पहुंचा के चले गए, आपने सहाबे किराम को बताया सिखाया करके दिखाया, सहाबे किराम ने अमल किया, कहीं कोई कमी बेशी हुई तो समझाया, सब कुछ हो गया, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से चले गए और आपके सहाबा का जमाना भी दुनिया से, पूरा तबका दुनिया से चला गया, सहाबे किराम के बाद जो उनके शागिर्द थे वो भी दुनिया से चले गए, उनके बाद वाले भी गए, ये सिलसिला चलते चलते आज यहां तक पहुंचा है कि हम हिजरत के 1444 साल में कदम रख चुके हैं। इसी को सलफ का तरीका कहते हैं, सलफ का तरीका यानी वो गुजरे हुए दुनिया से चले गए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका, आपके सहाबे किराम को जो दुनिया से चले गए, यानी एक पूरा जिंदगी का एक निजाम था, जब तक सहाबा रहे अल्लाह के नबी की तारीफ, आपकी दावत, आपकी तदरीस, आपका इशारा, आपका सफर, आपका हजर, आपकी तन्हाई, आपकी मजलिस, मस्जिद में, घर में, मैदान जिहाद में, सफर में, हजर, हमेशा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने अल्लाह के नबी की जिंदगी को अपनी आंखों से देखा कि नहीं देखा, आपकी जबान से बातों को सुना कि नहीं सुना, कभी गलती कहीं कोई काम कर दिया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को तंबीह किया, खड़े हो गए, आपने खुतबा दिया, मेरे साथियों ऐसा ऐसा हो रहा है, ये दुरुस्त नहीं है, ऐसा होना चाहिए। तो जो कुछ भी था वो एक दौर सहाबा की जिंदगी का गुजरा है, वही आइडियल है हमारे लिए, वही नमूना है हमारे लिए। अब हम चाहे उसके बाद 100 साल तक, 200 साल तक, 300, आज 1400, 1500 साल, या अब क़यामत जब तक भी बाकी है दिन, अल्लाह जानता है, सबको वही बात याद रखना है, जन्नत में जाना है तो वही तरीका अख्तियार करना है जिस तरीके पर उस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और आपके सहाबे किराम चलते थे। इसी रास्ते को, उन गुजरे हुए सहाबा का रास्ता, इसी को सलफ का रास्ता कहा जाता है। सलफ मतलब गुजर गए, जो लोग दुनिया से हमसे पहले जा चुके हैं, और हम जब इस्तिलाह में कहते हैं सलफ, जिससे पहले बात आ चुकी है कि इससे मुराद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके सहाबा, आपके सहाबा के बाद जो लोग आए वो ताबईन है, वो भी अल्लाह के नबी के सहाबा के रास्ते को देख करके जैसे उन्होंने अमल किया, जैसे नबी से सीखा, जैसे नबी से हासिल किया, वैसे ही अमल किया करते थे। तो ये बात हमें समझ लेनी चाहिए, इसी का नाम है राह सलफ, इसी का नाम है सलफ का रास्ता, सलफ का रास्ता। इस रास्ते को हम सलफ का रास्ता कह रहे हैं,
हम इसका नाम अगर कहना चाहें तो हम सहाबा का रास्ता भी कह सकते हैं, इसलिए हम कहते हैं सहाबा का मनहज, यानी सहाबा का रास्ता, सहाबा का रास्ता, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मसलक, यानी आपका रास्ता, आप किस पर चलते थे, उसी को तो आपने फरमाया ना कि जो उस पर चलेंगे वो जन्नत में जाएंगे। तो आज अगर कोई इंफिरादी तौर पर या इज्तिमाई तौर पर किसी को परखना चाहे, किसी के बारे में जायजा लेना चाहे, किसी का तज्जिया करना चाहे, तो ये कसौटी हमारे सामने है, ये पैमाना अल्लाह के नबी की जबान से निकला हुआ कि जो लोग उस तरीके पर चलेंगे जिस पर आज मैं और मेरे सहाबा हैं, उसी तरीके पर चलने वाले जन्नत में दाखिल होंगे। तो मैं दावा करूं और इस पर ना उतरूं तो गलत हूं कि नहीं गलत हूं, मैं दावा करूं कि मैं अल्लाह के नबी के तरीके पर चलता हूं या मैं जन्नत में होने का दावा करूं, तो आप कैसे चेक करेंगे? यही चेक करेंगे कि आओ देख लेते हैं आपका ईमान क्या नबी के ईमान की तरह है, क्या आप वैसी अकीदा रखते हैं जैसे नबी के सहाबा का अकीदा था, क्या आपकी इबादत वैसी जैसे अल्लाह के नबी और सहाबे किराम की इबादत थी, क्या आपका कारोबार वैसे ही है, क्या आपकी शादी ब्याह निकाह तलाक वैसे ही है, क्या आपकी दुआएं वैसे हैं, क्या आपका चलना फिरना वैसे है, क्या आपकी आपका कारोबार वैसे ही है, क्या आपके घरेलू मामलात वैसे हैं, क्या आपके इंसानी ताल्लुकात वैसे हैं, सब कुछ हम कहां चेक करेंगे? वही जिस पर मैं आज और मेरे सहाबा चल रहे हैं, उसी तरीके पर चलने वाले जन्नत में जाएंगे। तो अब मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हम जो अपने आप को सलफी कहते हैं, इसीलिए कहते हैं क्योंकि यही हमारी जुस्तजू है, यही हमारी तड़प है, यही हमारी तलाश है, और हम हमेशा दीन के मामले में ईमान, अकीदे से लेकर इबादात, मामलात, अखलाक, सियासत, खाना पीना, हलाल हराम, शादी ब्याह निकाह तलाक, लेन देन, बिजनेस मामलात, जो कुछ भी है, हर चीज में, हत्ता कि उठने बैठने, चलने फिरने, पहनने बोलने, हर एक में हमें देखते हैं नबी का तरीका क्या था, नबी के सहाबा ने कैसी जिंदगी गुजारी, नबी ने कैसे अमल किया, नबी ने क्या पहना, नबी ने क्या कहा, नबी ने क्या, एक ही चीज को हम देखते हैं। जो इस रास्ते पर वाकई चलेंगे वो अपने आप को क्या कहेंगे? सलफी कहेंगे। अब सलफी का जो लफ्ज है ना, ये अब सलफी का लफ्ज कुरान में कहां आया है, हदीस में कहां आया है, किसने कहा ये नाम रख लो अपना? तो उनको ये समझने की जरूरत है कि ये नाम सिफाती नाम है। ये कौन सा नाम है? सिफाती नाम है। हम में से जितने लोग बैठे हैं, बड़े छोटे सबके सबका अपना नाम है कि नहीं? नाम है। हमारे वालिद ने वालदे ने हमारे नाम रखे हैं कि नहीं रखे? ये हमारा असल निजी नाम है, अब्दुल्लाह अब्दुर्रहमान अब्दुल्गफ्फार का नाम है कि नहीं? ये तो नाम असल नाम है, ये जाती नाम, सिफाती नाम भी है कि नहीं? किसी को लिखना आता है तो कातिब है, किसी को पढ़ना आता है तो कारी है, कोई आलिम है तो आलिम कहलाता है, कोई हाफिज है तो हाफिज कहलाता है, कोई मस्जिद की इमामत करता है तो इमाम कहलाता है, कोई खुतबा देता है तो खतीब कहलाता है, कोई पढ़ लिया है इंजीनियर कहलाता है, कोई पढ़ लिया डॉक्टर कह, ये सारे सब नाम क्या है? सिफाती नाम है, ये सिफाती नाम है। तो अब अगर हम अपने आप को सलफी कहते हैं तो ये नाम कैसा है? सिफाती नाम है। सिफाती नाम इस एतबार से है कि हमारा जो तरीका है, कोई कहेगा मुसलमान क्यों नहीं कहते, तो हम उनको ये समझाते हैं मुसलमान तो है ही, मुसलमान तो कहते ही है, लेकिन आज इस नाम का नाम लेने वाले भी इतने सारे टुकड़ों में बट गए, अलग अलग रास्ता, अलग अलग तरीका, अलग अलग अकीदा, अलग अलग इबादात, अलग अलग मसाइल। तो अब इसलिए पता ही नहीं चलता है कि मुसलमान तो कौन सा मुसलमान, कैसा मुसलमान, क्योंकि हर तरह की गड़बड़ियां उसके अंदर आ गई है। इसलिए ये तय करने के लिए कि भाई मुसलमान तो हम हैं, लेकिन हम वो मुसलमान हैं जो अल्लाह के नबी ने फरमाया था ना कि मेरे तरीके पर चलने वाले, मेरे सहाबा के तरीके पर चलने वाले जो रहेंगे वो जन्नत में जाएंगे। तो हम अपने आप को सलफी इसलिए कहते हैं कि हम और कोई नया तरीका जो बाद में निकला है, हम उस तरीके पर चलने वाले नहीं हैं, बल्कि हम उसी पुराने वाले तरीके पर चलने वाले हैं जिस पर अल्लाह के नबी और आपके सहाबा चलते थे, उसी की तलाश करते हैं। अगर कोई हमें आके बता दे कि आपका ये काम उस तरीके के खिलाफ है, तो हम एक सेकंड लेट नहीं करते हैं उससे रुजू करने में। हमारे नजदीक सबसे बड़ी कीमत किस बात की है? कि हम अल्लाह के नबी का तरीका अमल में ला रहे हैं कि नहीं ला रहे हैं, अल्लाह के नबी के सहाबा का तरीका अमल में ला रहे हैं या नहीं ला रहे हैं, ये असल चीज है। अच्छा, अब ऐसे ही आप देखें, ये तो हो गया एक जवाब। दूसरी रिवायत में जिसमें यही सवाल, यही बात अल्लाह के नबी ने फरमाई थी कि उम्मत में 73 फिरके होंगे इस उम्मत में और 72 जहन्नम में जाएंगे, एक जन्नत में। सामने पूछा था अल्लाह के नबी, वो कौन सी जमात होगी, यानी कौन सा होगा जो जन्नत में जाएगा, 73वां कौन होगा? तो अल्लाह के नबी ने उस वक्त इस सवाल के जवाब में एक दूसरा लफ्ज इस्तेमाल फरमाया था, और उस लफ्ज के माने में
और ये वाली पहले वाली जो बात है मेरा तरीका मेरे सहाबा का तरीका, इसमें कोई टकराव नहीं है, समझने की जरूरत है। अल्लाह के नबी ने फरमाया था हियल जमाह, हिया अल जमाह, ये जो जन्नत में जाने वाला तबका होगा वो जमात होगी, जमात होगी। अब जमात का जब लफ्ज हम सुनते हैं ना तो हमारे जहन में जमात का लफ्ज, हमारे जहन में जमात के लफ्ज का माना क्या बनता है जो हम लोग आम तौर पर उर्दू में सुनते हैं। जमात का मतलब यानी कोई ग्रुप है, कोई क्या है, ग्रुप है, दो चार छह दस बीस पच्चीस लोगों का जो ग्रुप है, या और ज्यादा सौ दो सौ हजार दो हजार लाख दो लाख पांच लाख कम ज्यादा, कोई ग्रुप है, एक जमात है, यानी अकेला कोई नहीं बल्कि क्या है, एक जमात है, वो जन्नत में जाएगी। अब तो ये जब माना जहन में आता है तो साथ साथ में ये भी माना आता है कि जब जमात जाएगी तो जितनी बड़ी जमात होगी उतना ज्यादा अच्छा हो, जितनी बड़ी जमात जितनी बड़ी तादाद उतना ही वो अच्छी जमात मानी जाएगी। ये बात हमारे जहन में आती है लेकिन यही बात समझने की है, ये माना है ही नहीं हदीस का, ये माना हदीस का नहीं है। अच्छा अभी हम लोग बात कर रहे थे ना कि जो मेरे जो उस तरीके पर रहेंगे जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं, तो इसीलिए हर जगह हम ये देखते हैं कि किसी आयत को किसी हदीस को खुद अल्लाह के नबी के सहाबा ने अल्लाह के नबी से सुना तो क्या समझा। अल जमात का माना तो एक ही होता है जो हम लोग समझ रहे हैं, जमात यानी एक ग्रुप है, एक ग्रुप है, गैदरिंग है, और एक माना वो है जो अल्लाह के नबी के सहाबा ने समझा है। इसी से हमें बात समझ में आ जाएगी कि हमारी समझ एक अलग चीज है और सहाबा की समझ अलग चीज है, क्योंकि ये हदीस हमारे सामने आई है कितनी सदी हो गई, 14 सदियां गुजर चुकी, 15वीं सदी में हम लोग हैं अभी, ये हदीस हमारे सामने अल्हम्दुलिल्लाह आई, ठीक है, आ रही है पिछले 50 साल 60 साल से हमारे बुजुर्ग हैं और पहले से उनके सामने आ रही, लेकिन ये बात अपनी जगह पर अटल है कि नहीं अटल है कि सबसे पहले ये हदीस जिसने सुनी वो कौन था, अल्लाह के नबी के साथ ही थे, अल्लाह के नबी के साथ हजरत औफ बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इसको रिवायत किया, और भी सहाबा से मरवी है, कई सहाबा से रिवायत मरवी है। तो कहने का मतलब है कि सबसे पहले ये जवाब सवाल भी किसने किया, सहाबा ने, जवाब भी किसने सुना, सहाबा ने। तो सहाबा ने अगर ये जवाब सुना कि जमात जन्नत में जाएगी तो उन्होंने क्या सोचा, क्या मतलब समझा जमात का। अगर ये मान लेने कि इससे मुराद सहाबा की जमात है तो उसका मतलब ये होगा कि जमात सहाबा की जमात ही जन्नत में जाएगी बाद वाले, ये सवाल पैदा होगा कि नहीं पैदा होगा, और ये बात सही भी नहीं, क्यों, इसलिए अल्लाह के नबी ने हदीस में क्या बता चुके हैं, वो लोग जन्नत में जाएंगे जो उस तरीके पर चलेंगे जिस पर मैं हूं और मेरे सहाबा है। इसका मतलब ये है कि तरीके की बात बताई जा रही, तरीका रास्ता, जिस रास्ते पर मैं हूं और मेरे सहाबा हैं आज, उस रास्ते पर रहने वाले क्या तक जितने भी लोग होंगे जो भी चलेगा वो जन्नत में जाएगा। अब आइए देखते हैं जमात का माना क्या है, सहाबी की जबान से इसका माना समझते, सहाबी की जबान से माना समझते, और इसी माने को समझा करके मैं इशारे बात खत्म कर दूंगा ताकि बहुत लंबी बात ना हो, इंशाल्लाह सिलसिला चलता रहेगा, ये ऐसे ही वक्तन फौक्तन जब मौका मिलेगा हमें तो हम इंशाल्लाह हाजिर होंगे और उलमा भी हाजिर होंगे, कोई बात नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हजरत मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु, दूसरे मशहूर सहाबी हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये दोनों सहाबा को अच्छी तरह से जानते, अल्लाह के नबी के किबार सहाबा में से, बड़े सहाबा में से। हजरत मुआज इब्न जबल के शागिर्द हैं आम्र बिन मैमून, और गौर से बात को सुनना, प्रैक्टिकल चीज है, एकदम प्रैक्टिकल चीज जिससे एकदम क्लियर होगा कि जमात का माना होता क्या, क्या जमात के माने सिर्फ ग्रुप के होते हैं, तो कितना बड़ा ग्रुप, कौन सा ग्रुप, ये सवाल पैदा होगा, जमात के माने क्या है। मुआद बिन जबल के शागिर्द थे हजरत अम्र बिन मैमून औदी रहमतुल्लाह अलैह, ताबई नहीं है, साहबी नहीं है, ताबई है, ताबई शागिर्द है किसका, साहबी का। जब तक हजरत मुआज बिन जबल जिंदा रहे आखिरी दम तक उनकी शागिर्दी अख्तियार की अलग नहीं हुए, जहां जाते सुबह शाम है ना सफर हजर साथ में रहते, साथ में रह रह करके मुआज बिन जबल से इल्म हासिल करते, क्योंकि मुआज बिन जबल चोटी के इमाम और आलिम थे, सहाबा में भी बड़ा ऊंचा मकाम था इनका, अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि हलाल और हराम का सबसे ज्यादा इल्म रखने वाले कौन है सहाबा में, मुआज बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु, तो उनके साथ रहते थे।
तो आमर बिन मैमून जो शागिर्द है ना उनके, वो खुद बयान करते हैं, वो बयान करते कहते हैं कि जब तक हजरत मुआज़ बिन जबल जिंदा रहे मैंने उनको छोड़ा नहीं। जब उनकी वफात हो गई यमन में, यमन भेजा था ना अल्लाह के नबी ने, जब उनकी वफात हो गई तब तो मामला ही खत्म हो गया। अब उनके बाद फिर मैं किसको किसको किसके साथ मतलब रहने लगा, शागिर किसका बना, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु का। अब्दुल्लाह मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ रहता, आपसे इल्म हासिल करता, चूंकि इब्ने मसूद भी बहुत बड़े आलिम थे सहाबे किराम में से, तो उसके साथ इल्म हासिल करता रहता। कहते एक दिन जो है एक मसला पेश आया, जमात का माना समझो, जमात का माना समझो। कहते एक दिन एक मसला पेश आया, उन्होंने हदीस बयान की कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से हमने सुना है आपने फरमाया है कि मुसलमानों की जो जमात है उस जमात से अलग थलग मत हो, मुसलमानों की जो जमात है उसे अलग थलग होना, कट जाना, फिरका बन जाना, अपना अलग थलग है ना हो जाना, ये चीज दुरुस्त नहीं है। ये किसने बयान किया? हजरत मुआज़ इब्ने, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु। ये बात उन्होंने सुन ली, ये बात उन्होंने सुन ली। जैसे अब मुसलमानों का अमीर है तो अब अमीर के हाथ पर बैत करना चाहिए, हमने बैत कर ली, अब हमें बगावत करके अलग नहीं होना है, उसके साथ पे रहना है। वो गुनाह का काम करे तब भी, उसे गलती हो तब भी, छोटा गुनाह करे बड़ा गुनाह करे तब भी, उससे बगावत नहीं करना है, ठीक है? उसकी गलत चीजों में उसका साथ नहीं देंगे हम, उसकी गलत चीज में उसके गुनाह में उसका साथ हम देंगे नहीं, लेकिन बगावत करके फितना खड़ा नहीं करेंगे। ये बात समझ गए। उसके बाद कुछ दिन जब गुजर गए, कुछ दो महीना, चार महीना, छह महीना, साल जब गुजरा, तो एक दूसरी मजलिस में एक और मसला पेश आ गया। मसला ये पेश आ गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस हजरत मुआज़ हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद बयान कर रहे थे। वो मसला ये था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुस्तकबिल में, फ्यूचर में तुम्हारे अमीर आएंगे, तुम्हारे ऐसे अमीर बनेंगे, यानी जिम्मेदार ऐसे लोग बनेंगे, है ना, मुसलमानों के अमीर, मतलब जैसे गवर्नर होता है, खलीफा होता है, बादशाह होता है, इलाके का गवर्नर छोटे पैमाने का होता है, तो ऐसे कुछ लोग तुम्हारे हाकिम बन जाएंगे जो लोग नमाजों को लेट करके पढ़ेंगे, नमाजों को लेट करके पढ़ेंगे, नमाजों को मार डालेंगे, युमीतुन सला, नमाज को क्या करेंगे, मार डालेंगे। मार डालने का मतलब क्या है कि उसको इतना लेट करना, इतना लेट करना कि नमाज कजा हो जाए। जब तक अदा के टाइम में है तब तक तो गुंजाइश है, खाली फजीलत कम ज्यादा की बात है, लेकिन इतना लेट कोई करे कि असर का टाइम निकल जाए, इतना लेट करे जोहर का टाइम निकल जाए, इतना लेट करे कि मगरिब का टाइम निकल जाए, फजर का टाइम निकल जाए, ईशा का टाइम निकल जाए, तो ये तो नसीब नहीं किसी सूरत में मुसलमान के लिए कितना लेट करे। हाँ, जो अव्वल वक्त आखिर वक्त इन दोनों के बीच में अगर कोई पढ़ता है तो खाली अफजल और गैर अफजल की बात है, फजीलत ज्यादा मिलेगी कम मिलेगी, सवाब कम मिले, इतनी सी बात है, लेकिन नमाज आदमी की हो जाएगी, है कि नहीं? अब उन्होंने क्या कहा, जब हदीस बयान की तो लोगों ने पूछा कि मतलब अल्लाह के नबी की हदीस बयान की और अल्लाह के नबी ने जब हदीस बयान किया था तो सहाबा ने अल्लाह के नबी से पूछा था, वो बात इब्ने मसूद ने बयान की। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी, जब वो लोग ऐसे लोग आएंगे, नमाजें मार डालेंगे, नमाज को इतना लेट करेंगे, तो आप बताइए कि हम क्या करें, हम लोग क्या करें, हम लोग तो उनके रियाया में रहेंगे, तो हमारा क्या जिम्मेदारी क्या बनती है हमारी? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारा काम ये होगा कि जब नमाज का टाइम हो जाए तब तुम उस नमाज को उसके अपने असल टाइम पर पढ़ लो, अब जब लोग लेट कर रहे हैं, अच्छा उस जमाने में होता यह था कि जब मुसलमानों का इमाम होता था, हाकिम होता था, खलीफा होता था, वही नमाज भी पढ़ाता था। अब पूरी बस्ती में तो बहुत सारी मस्जिदें होंगी, लेकिन जो असल जगह होती थी ना, दारुल खिलाफा, दारुल हुकूमा, वहां पर नमाज कौन पढ़ाता था, वही पढ़ाते थे। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब वो नमाजों को मौत मतलब मार डालेंगे, तो ऐसी सूरत में तुम्हारा काम यह है कि तुम टाइम पर नमाज पढ़ लेना, क्योंकि नमाज की पाबंदी करना, टाइम पर अदा करना मुसलमान की जिम्मेदारी है। अच्छा, जब वो लोग पढ़ेंगे लेट करके, तब तो अल्लाह के नबी ने फरमाया तुम उस वक्त उनके साथ भी नमाज पढ़ लेना, तुम उनके साथ क्या कर लेना, नमाज पढ़ लेना। तुम्हारी पहले वाली नमाज जो असल तुमने पढ़ी है टाइम पर, वो फर्ज हो जाएगी, और जो तुम लेट करके जब वो पढ़ेंगे उनके साथ पढ़ोगे, वो तुम्हारी नफल हो जाएगी। अगर तुम नहीं पढ़ोगे उनके साथ,
तो उनको ये लगेगा कि सब बगावत कर रहे हैं हमारे खिलाफ, हमसे लोग कट रहे हैं, धड़बंदी कर रहे हैं, लूटबाजी कर रहे हैं, ये देखो नमाज से गायब हो रहे हैं। तो फिर उसमें क्या होगा, टकराव पैदा होगा, इस्लामी हुकूमत में झगड़े पैदा होंगे। इसलिए इंतशार इस्लाम नहीं चाहता, इस्लाम इज्तिमाईयत चाहता है। आखिरी दम तक इस्लाम क्या चाहता है, तालमेल रहे। जब तक कुफर ना हो तब तक बगावत हमें नहीं करना, यहां तक है इस्लाम के अंदर आखिरी दम तक। अच्छा, अब जब ये बात इब्न मसूद ने बयान की तो पहले वाली बात याद रखें, पहले वाली बात क्या थी, मुसलमानों की जमात, मुसलमानों को चाहिए कि मुसलमानों की जमात के साथ रहे, अपने इमाम के साथ रहे, अपने इमाम की इताअत करे, अपने इमाम की हाकिम के खिलाफ वर्जी ना करे। तो वो बात उनको याद थी, आमिर बिन मैमून को। और ये जब दूसरी बात आई तो ये बात उनके सामने जब आई तो दोनों में उनको टकराव लगा कि इब्न मसूद ने उस टाइम तो क्या कहा था कि अपने इमाम के, अपने हाकिम के साथ रहो, उससे अलग थलग मत रहो, है कि नहीं। और अब ये कह रहे हैं इस हदीस के अंदर कि अपने टाइम हो जाए तो अकेले अपने टाइम पर नमाज पढ़ लो, और जब लेट करके हाकिम नमाज पढ़े तो उसके साथ भी नमाज पढ़ लो, पहले वाली फर्ज हो जाएगी, बाद वाली नफल हो जाएगी। तो दोनों बातों में तो टकराव हो, अगर इमाम के साथ रहना है तो अलग से नमाज पढ़ने के लिए क्यों कह रहे हैं। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है, अभी बात वाजे हो जाएगी। जो असल बताना है जमात का माना, जमात का माना, तो पहले यही कहा था कि जमात के साथ रहना, और इस हदीस में क्या कह रहे हैं, नमाज का टाइम हो जाए तो तुम अकेले ही नमाज पढ़ लेना, लेकिन टाइम पर पढ़ लेना, और जब वो लेट करके पढ़ेगा तो उसके साथ भी पढ़ लेना। तो कहते लगे आमिर बिन महमूद, कहने लगे ए अल्लाह के नबी के अस्हाब सहाबा, मादरी मा तुहद्दिसून, मुझे नहीं समझ में आता आप लोग क्या बयान करते हैं। ऐसी रिवायत के अंदर ऐसे अल्फाज हैं, यानी नाराजगी का इजहार किया, मुझे नहीं समझ में आता कि आप लोग क्या बयान करते हैं। एक बार आपने बयान किया कि जमात के साथ रहो, और अब आप बयान कर रहे हैं कि अगर लेट करे तो अलग से पढ़ लो। तो जब अलग से पढ़ेंगे तो कौन सी जमात है, अलग थलग, अब मैं अकेला टाइम पर हो गया, मैं अपना अलग पढ़ रहा हूं, आप अपने घर में अलग पढ़ रहे हैं, आप अपने ऑफिस में अलग पढ़ रहे हैं, टाइम हो चुका है, लेकिन अभी अजान दे ही नहीं रहे क्योंकि लेट का मामला चल रहा है हुकूमत के यहां। अब वो तो एक घंटे के बाद अजान देंगे अपने टाइम से, तब जब वो अजान होगी तो फिर सब निकलेंगे और जाकर के मस्जिद में एक साथ में नमाज पढ़ेंगे। तो ये अमर बिन महमूद कहने लगे मुझे ये नहीं समझ में आता है, आप लोग की तरफ कहते हो जमात के साथ रहो सब मिल करके, और एक तरफ कहते हो कि अकेले अकेले अपने टाइम पर नमाज पढ़ लो, ये दोनों बातों में टकराव लग रहा है। जब अकेले अकेले पढ़ेंगे तो फिर जमात कहां रह जाएगी, यानी सब मिलजुल करके इकट्ठा होने वाली बात कहां होगी। क्या जवाब दिया इब्न मसूद ने, यही जवाब हमें समझने के लिए है। यानी वह जमात का माना ताबई जो समझ रहे थे इब्न मसूद के शागिर्द, वो माना सही नहीं था। वो माना इब्न मसूद ने समझाया कि तुम गलत समझते हो, जमात का माना वो नहीं है जो तुम समझते हो। अब यहां वही बात हो गई ना, जमात का मतलब हम लोग भी समझते हैं, कई लोग रहेंगे तो जमात, और एक आदमी दो आदमी है तो अलग थलग माने जाएंगे, सेपरेट माने जाएंगे, सिंगल माने जाएंगे, और जब 10-20-50 लोग रहेंगे तो जमात, और कोई दूसरे जगह पर 200 लोग हैं तो इससे बड़ी वो जमात, कहीं 5000 लोग हैं तो इससे इन सबसे बड़ी वो जमात, हम लोग यही समझते। इब्न मसूद ने मसला समझाया, कहा नहीं, अमर बिन महमूद मैं समझता था तुमको कि शायद तुम इस शहर में सबसे ज्यादा समझदार हो, लेकिन मुझे अब समझ में आ रहा है कि तुम समझदार नहीं हो। तुमने कैसे समझ लिया जमात का माना, इसका मतलब तुम ये समझते हो कि जिस काम को कई लोग मिलकर के करेंगे वो जमात होगी, और जिस चीज को लोग अकेले करेंगे वो जमात के खिलाफ होगी, तुम यही समझ रहे हो। उन्होंने कहा हां मैं तो यही समझ रहा हूं। कहा नहीं, जमात, अभी जुमला याद रखो, समझाया का अल जमातु, हदीस में वही आया है ना अल जमा, इब्न मसूद क्या कहते हैं, अल जमातु मा वाफ़क़ ताअतल्लाहि व इन कुंत वहदक, जमात कहते हैं उस चीज को जो अल्लाह की इताअत के मुताबिक हो, चाहे वो करने वाले तुम अकेले हो। तो जमात का मतलब गैदरिंग नहीं है, जमात का मतलब अल्लाह की इताअत पर जमे रहना, अल्लाह की इताअत पर जमे रहना, ये जमात है। सब लोग अगर नमाज टाइम पर नहीं पढ़ेंगे, सब लोग लेट करेंगे, तो क्या वो सब लोग लेट करके 500 लोग साथ में पढ़ेंगे तो क्या जमात कहलाएंगे, सबके सब गलत कर रहे हैं कि नहीं गलत कर रहे, सबके सब नमाज को अपने टाइम से दूर लेके जा रहे हैं कि नहीं लेके जा रहे,
सब लोग नमाज को कजा कर रहे हैं कि नहीं कजा कर रहे हैं, तो सब लोग मिलकर के गलत को इकट्ठा होकर के करेंगे तो क्या जमात कहलाएंगे? वो गलत करने की वजह से वो जमात नहीं कहलाएंगे, चाहे कितने भी ज्यादा हो। और अकेला आदमी हक पर जमे रहने की वजह से जमात कहलाएगा, चाहे अकेला ही हो। बात समझ गए कि नहीं समझ गए? तो जमात गैदरिंग का नाम, बड़ी तादाद का नाम, मेजोरिटी का नाम, भीड़ भाड़ का नाम जमात नहीं है। जमात नाम है किसका? हक पर डटे रहने का, हक पर जमे रहने का, अल्लाह के हुक्म पर जमने का, अल्लाह के नबी के हदीस पर जमने का, इसी को जमे रहने का नाम क्या है? जमात। तो जमात जमे रहने का, इकट्ठा हक पर जमने का नाम जमात है, ना कि बड़ी तादाद का नाम जमात। अब और खोल करके समझाया, कहा अल जमहूर बड़ी तादाद सुन्नत के खिलाफ फर्जी कर रही है। बड़ी तादाद क्या कर रही भाई? बड़ी तादाद सुन्नत के खिलाफ फर्जी कर रही है कि नहीं कर रही है? नमाज को कजा करके पढ़ रही है, तो क्या वो जमात होगी? उन्होंने कहा जमहूर, जमात जमहूर यानी बड़ी तादाद जो है वो सुन्नत के खिलाफ फर्जी करती है, वो जमात नहीं हो सकती। जमात तुम हो, अगर अकेले तुम सही मानोगे, सही वक्त पर सही सुन्नत के मुताबिक अमल कर रहे हो, अल्लाह की इताअत के मुताबिक तुम अमल कर रहे हो, तो तुम अकेले भी हो तो जमात हो। इसलिए ये बात जहन से निकल जाना चाहिए। अब अगर कोई आपको कहे कि भाई आप तो दो लोग हो, फला लोग हो, चार लोग हो, तो आप उनको क्या कहें? नाराज मत हो, आप उनको समझाएं, मेरे भाई आपकी गलती नहीं है, यही समझा जाता है, यही लोग समझते हैं, यही लोग समझाते हैं, इसीलिए आप भी ये बात कहते हैं। और आपको बताता हूं उसका माना क्या है। अब वही जमात का लफ्ज अगर हम इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए से ना समझते, तो अपने दिमाग के हिसाब समझते, तो पता नहीं क्या समझते, फिर हम झगड़ा करेंगे नहीं करेंगे? तुम थोड़े हो, हम तुमसे ज्यादा है। तीसरा आएगा बोलेगा हम मैं तुम दोनों से ज्यादा हूं। चौथा जमात आएगी बोलेगी हम मैं सबसे ज्यादा हूं। तो इसका मतलब यह होगा कि जो बड़ी तादाद है वो अपने आप को हक पे समझेगी। समझ रहे हैं कि नहीं? अगर ऐसे ही हो तो 73वें से जहन्नम में जाने वाले कितने हैं? 72 है। तो बड़ी तादाद कहां जा रही है? तो देखा जाए तो जमात कहां जा रही है भाई? तो ऐसे नहीं मानेंगे फिर। मतलब समझ में आ गया कि नहीं समझ में आ गया? वो 73 में से 72 बड़ी तादाद है, लेकिन फिर भी जहन्नम में जा रही, क्यों? इसलिए कि वो अल्लाह के नबी के सहाबा के तरीके पर नहीं चल रहे। एक जा रहा है 1/73 जन्नत में, इसलिए कि वही एक तबका अल्लाह के नबी के तरीके पर, आपके सहाबे किराम पर चलने वाला है, कि तरीके पर चलने वाला, इसलिए वो कहां जाएगा? जन्नत में जाएगा। अब कोई कहे कि बहुत थोड़े लोग हो, कम लोग हो, दो लोग हो, चार लोग हो, तो इस बात का एतबार किया जाएगा? नहीं किया जाएगा। हक पर जो चलेगा, अल्लाह की किताब पर, नबी की सुन्नत पर, सहाबा के तरीके पर जो चलेगा, वो अकेला भी होगा तो उसे जमात कहा जाएगा, क्योंकि वो जम रहा है किस पर? इताअत पर जम रहा है, सुन्नत पर जमा हुआ है, डटा हुआ है किस पर? हक के ऊपर, इसलिए वो जमात कहलाएगा। तो ये गलत फहमी जहन से निकल जानी चाहिए। अब आप समझे, दोनों हदीसों को मिला करके आप देखें, वहां अल्लाह के नबी ने फरमाया था जो लोग उस तरीके पर है, उस रास्ते पर है जिस पर मैं और मेरे सहाबा हैं, वो जन्नत में जाएंगे। इस हदीस में अल्लाह के नबी ने फरमाया जमात जन्नत में जाएगी। दोनों बात इकट्ठा कीजिए, बात समझ में आ जाएगी। कौन जन्नत में जाएगा? जो उसी तरीके पर जमा रहेगा, डटा रहेगा, जिस पर मैं हूं और जिस पर मेरे सहाबा हैं, उसी पर डटे रहने वाले कहां जाएंगे? इसलिए कोई टकराव नहीं है। अगर ये बात ऐसे नहीं समझेंगे जो सही मानो इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला ने समझाया है, तो फिर बहुत कंफ्यूजन हो जाएगी, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबे किराम की तादाद, अल्लाह के नबी और आपके सहाबे किराम की अगर तादाद मेजोरिटी देखनी है, जमात के हिसाब से, पब्लिक के हिसाब से, तादाद के हिसाब से, तो अल्लाह के नबी और अल्लाह के नबी के सहाबा की तादाद कितनी थी और आज दुनिया मुसलमानों की तादाद कितनी? इसका मतलब क्या निकलेगा? इसका मतलब निकलेगा कि भाई कौन जन्नत में जाएगा? फिर वो पैमाना बदल जाएगा, पैमाना वाज़े नहीं रह जाएगा कि जन्नत में जाने वाला है कौन। तादाद की बुनियाद पर फैसले होने लगेंगे, जबकि तादाद से अल्लाह के दीन को कोई लेना देना नहीं। एक आदमी जो तौहीद पर, सुन्नत पर चल रहा हो, वो पूरी दुनिया के मुशरिकीन पर भारी है कि नहीं भारी है? और ये तो ईमान की बात मैं कर रहा हूं, ईमान की बात। एक मिसाल मैं आपको देकर के बात खत्म करता हूं। एक हदीस सही मुस्लिम के अंदर है, सही मुस्लिम में एक हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम के साथ बैठे हुए थे। आप सहाबे किराम के साथ बैठे हुए थे, हुआ ये कि एक शख्स का गुजर हुआ,
गुजरा एक आदमी, तो सहाबी किराम से अल्लाह के नबी ने पूछा क्या इस आदमी को तुम जानते हो? ये रिवायत सही मुस्लिम में, क्या तुम जानते हो? सहाबी किराम ने कहा हाँ अल्लाह के नबी, इसको हम जानते हैं। कहा क्या जानते हो इस आदमी के बारे में, क्या जानते हो? तो सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी, इस शख्स के बारे में हम ये जानते हैं कि ये समाज का बड़ा ऊंचा आदमी है, माली एतबार से ऊंचा है, स्टेटस के एतबार से समाज में एक मेयार वकार होता है ना, तो ऊंचा आदमी है। इस आदमी की हालत ऐसी है कि अगर ये किसी मजलिस में रहे, कोई राय मशवरा हो रहा हो और ये मशवरा दे दे तो इसके मशवरे को कोई काटेगा नहीं, इतना पावरफुल आदमी है, मोहतबर आदमी। अगर मिसाल के तौर पर कहीं किसी के यहां अपने घर के किसी का रिश्ता अगर लेकर के चला जाए तो हर आदमी तो इंतजार में है कि इसका रिश्ता आ जाए, कोई रिश्ते का इनकार नहीं करेगा, यानी हर एतबार से ऊंचा आदमी है, कोई बात कहे तो मानी जाएगी, कोई मशवरा देगा तो माना जाएगा। अल्लाह के नबी ने फरमाया अच्छा ठीक है, वो आदमी चला गया। उसके बाद कुछ देर के बाद दूसरा एक शख्स वहां से गुजरा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि सहाबा से पूछा साथियों ये बताओ कि इसके बारे में तुम लोग जानते हो कुछ? सहाबा ने कहा अल्लाह के नबी ये भी हमारी मतलब इर्द गिर्द रहने वाला है, सराउंडिंग का जानते हैं इसके बारे में भी। अच्छा क्या जानते हो? क्या अल्लाह के नबी ये आदमी तो समाज का मतलब क्या कहते हैं उसको, यानी छोटा आदमी है, मामूली आदमी है, और इसका मामला ऐसा है कि गरीब है, फकीर है, दौलत भी ज्यादा नहीं और सामाजिक तौर पर भी बहुत ज्यादा ऊंचा कोई मकाम नहीं है इसका। इसका मसला ऐसा है कि अगर किसी मजलिस में कोई राय मशवरा चल रहा हो और ये कोई मशवरा दे दे तो कोई नहीं उसको सुनेगा, नहीं कोई उसको गिनेगा भी नहीं, और अगर कहीं अपने बच्चे का बच्ची का रिश्ता लेकर के जाए तो लोग निकाह भी करने के लिए, रिश्ता भी मंजूर करने के लिए तैयार नहीं होंगे। दोनों की बातें अल्लाह के नबी ने सुन ली, इन दोनों के बारे में सहाबा का की मालूमात अल्लाह के नबी के सामने आ गई। उसके बाद अल्लाह के नबी ने जवाब दिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जो बाद वाला आदमी गया है ना, इसकी कोई वैल्यू नहीं है समाज के अंदर, इस एक आदमी के बारे में आपने फरमाया ये आदमी हादा खैरुम मिन मिल्इल अर्द मिन मिस्ली ज़ाका, आपने फरमाया ये अकेला आदमी जो हकीर फकीर है, मामूली है, कोई हैसियत नहीं समाज में, कोई स्टेटस नहीं है, ये आदमी उस आदमी जो पहले वाला है उस आदमी से पूरी दुनिया भर गई हो, यानी दुनिया पूरी ऐसे लोगों से वैसे लोगों से भरी हुई हो, तो ये अकेला आदमी उन पूरे दुनिया भर के लोगों से बेहतर है। क्यों आपने फरमाया ऐसा? इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला के यहां जाहिर मेयार नहीं है, अल्लाह तआला के यहां दौलत मेयार नहीं है, दुनिया मेयार नहीं है, सामाजिक स्टेटस मेयार नहीं है। असल मेयार क्या है? वो गरीब जरूर है, मामूली जरूर है, फकीर जरूर है, समाज में उसका मकाम नहीं है, लेकिन उसके पास ईमान है, उसके पास तौहीद है, उसके पास सुन्नत की जिंदगी है, उसके पास हलाल और हराम की पाबंदी है, वो शख्स अल्लाह तबारक व तआला के तक्वे की जिंदगी गुजार रहा है, तो वो हकीर फकीर गरीब होने के बावजूद भी उस आदमी के दुनिया भर के लोगों से ज्यादा बेहतर है। हाजा खैरुम मिन मिल्इल अर्द मिन मिस्ली हाजा, इस जैसे लोगों से दुनिया भर जाए तो ये अकेला आदमी और साफ पर भारी है। देखा आपने, तो मेयार अल्लाह ताला के यहां क्या है, हक पर कौन है? तो हमें अल्लाह से दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हम सबको हमेशा हक की तलाश करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन रब्बल आलमीन। और हक कहां है? हक उसी में है जो नबी ने दिया है, हक उसी में है जिस पर सहाबा ने चल करके उम्मत को दिखा दिया है, इसी में हक है, और उसी रास्ते को सलफ का रास्ता कहा जाता है, उसी को सलफ का रास्ता। अब इंशाअल्लाह जब अगली मजलिस जब भी होगी, अभी नहीं मालूम हमें कब मुलाकात होगी, आप जिम्मेदार इंशाअल्लाह बताएंगे, तो ये बात होगी कि ये जो है ना सलफ का रास्ता, सलफी, इन लोगों की कई एक हदीसों में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पजीराई की है, उनका कारनामा जिक्र किया है, उनका मिशन बयान किया है कि वो कैसे होंगे, क्या करेंगे, उनके बारे में लोगों का रवैया क्या होगा, लोग क्या सोचेंगे, लोग क्या बिहेव करेंगे और ये किस मकाम पर होंगे। उनके कई एक नाम अल्लाह के नबी के हदीसों में आए हुए हैं, सिफाती नाम, वो ऐसे होंगे, वो ऐसे होंगे, वो ऐसे होंगे। तो यही रास्ता असल है, जिस रास्ते पर नबी चलते रहे, नबी के सहाबा चलते रहे, उसी रास्ते पर चलने वाले जन्नत के रास्ते पर चल रहे हैं, इसलिए हमें भी चाहिए कि हम उसी रास्ते की तलाश करें, हम बीच में कहीं ना रुकें। आज 1444 है, हम
जन्नत का रास्ता तलाश करने के लिए 50 साल पहले जाएं, 100 साल पहले जाएं, 150 साल पहले जाएं, ना बहुत नादानी की बात होगी। हम और पीछे जाएं, जिस तरह पीछे हमसे पहले वाले भी पीछे गए थे, हम भी पीछे जाएं। जैसे उनसे पहले वाले भी पीछे जाकर के अमल करते, दीन पर अमल करते थे, हम भी पीछे जाएं। ऐसे चलते चलते बिल्कुल वही जाकर के दीन तलाश करें, हक तलाश करें, जहां से हक निकला है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबे किराम पर तरीका। यही रास्ता सरफ का रास्ता, सहाबा का रास्ता, खैरुल कुरून का रास्ता, उम्मत के अफाजिल का रास्ता, इसी रास्ते को जन्नत का रास्ता कहा गया है। हमारी आपकी सबों की, बड़ों की, छोटों की, माओं की, बहनों की, भाइयों सबों की जिम्मेदारी है कि वो दीन के किसी भी मसले में इसी की तलाश करें कि ये ईमान क्या सहाबा का था, ये अकीदा क्या सहाबा का था, ये इबादत का तरीका क्या सहाबा का था, ये कारोबार का तरीका क्या सहाबा का था, क्या ये अमल, ये समाजी मामला सहाबा का था, क्या निकाह तलाक का जो सिस्टम हम चला रहे हैं क्या सहाबा का है, क्या कारोबार का जो सिस्टम हम करते हैं ये सहाबा का है, क्या मुलाजमत और क्या कहते हैं जॉब वगैरह का जो सिस्टम चलता है वो सहाबा, यानी हर चीज में हमें पीछे जाकर के तलाश करना है इसी रास्ते को, सलफ का रास्ता। इसलिए हम अपने आप को सलफी कहते हैं क्योंकि हम पीछे जाकर के हम वही रास्ता तलाश करते हैं जो अल्लाह के नबी के सहाबा का रास्ता था। अल्लाह के नबी ने सहाबा को जो रास्ता दिया वही रास्ता। तो बहरहाल अच्छा, फिर सहाबे किराम के बाद ताबईन, तबे ताबईन, भलाई धीरे धीरे कम होती गई सहाबे किराम, फिर आपने करवाया कि उनके बाद उन लोगों का दर्जा है जो ताबईन है, फिर आप फिर थर्ड नंबर पर अल्लाह के नबी, फिर उनके बाद उन लोगों का दर्जा है जो उनके बाद आएंगे, यानी जो भलाई और खैर अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया वो दर्जा ब दर्जा बयान फरमाया। सहाबा बिल्कुल ऊंचाई पर, सहाबा के बाद थोड़ा सा नीचा ताबईन, उसके बाद और आगे बढ़े तो और थोड़ा नीचा तबे ताबईन, और फिर उसके बाद धीरे धीरे ये मामला कमतर होता चला गया, कमतर होता चला गया। जिस तरह से ये जमाना अहदे रिसालत से दूर हो रहा है उसी तरह से बुराइयां बढ़ रही हैं, अकीदे बिगड़ रहे हैं, अमल खराब हो रहे हैं, दुनियादारी गालिब हो रही है। जितना पहले जाओगे अफजल दिखाई देगा, जितना पीछे हटोगे उतना हालात बिगड़ते हुए दिखाई देंगे। यहां तक कि अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हर आने वाला दिन पहले से बदतर होगा। ला यातीकुम यौमुन इल्ला वल्लज़ी बादहु शर्रुम मिन्हु, जो भी दिन तुम्हारे सामने आ रहा है उसके बाद आने वाला दिन पहले वाले से बदतर होगा। हालात बिगड़ते चले, यहां से बिगड़ते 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 ये रुए जमीन गंदगी से, जुल्म से, ज्यादती से, बदअमली से, शिर्क से, खुराफा से भर जाएगी। यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला हजरत महदी अलैहिस्सलाम को दुनिया में भेजेगा। तो अल्लाह के नबी के खानदान के होंगे, हजरत फातिमा की औलाद में से होंगे मेरे भाइयों, वो इस दुनिया को जैसे जुल्म, ज्यादती, गंदगी, बदअकीदगी, बेहयाई से भर जाएगी, फिर उसे नए सिरे से, से अदल से, इंसाफ से, खैर से, भलाई से, नेकी से, तकवे से भर देंगे। तो ये उस वक्त की बशारत है, लेकिन हालात अभी उससे पहले पहले क्या होंगे, बुरे होते चले जाएंगे, उमूमी तौर पर ये हालात होंगे। बहरहाल तो ये चंद बातें थी सलफियत के हवाले से, सलफ के रास्तों के हवाले से, और कौन सा रास्ता है उसकी पहचान के हवाले से। अल्लाह ताला हम सबको इस रास्ते की शनाख्त और पहचान करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। उसी रास्ते पर चलने की तौफीक बख्शे। आमीन रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।